हेलो दोस्तों, अपनी छोटी सी वीडियो में बताने जा रहे हैं डेरिफाइलिन टेबलेट के बारे में। डेरिफाइलिन टेबलेट बेसिकली 3 तरीके की आती हैं। एक डेरिफाइलिन 300 होती है, डेरिफाइलिन 150 और एक डेरिफाइलिन प्लेन होती है। इसमें जो फार्मूला होता है ये इटियोफाइलिन और थियोफाइलिन होता है। इसका उपयोग बेसिकली अस्थमा की शिकायत हो या फिर सांस लेने में कठिनाई हो, घरघराहट हो या सीने में जकड़न और सांस फूलना या फिर क्रोनिक अस्थमा जैसे लक्षणों के उपचार और रोकथाम के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली जाइडस कंपनी के द्वारा बनाई गई टेबलेट है। इसमें एक स्ट्रिप में आपको 30 टेबलेट मिलती हैं और एक स्ट्रिप आपको इजीली हर मेडिकल शॉप पे 22 से 25 रुपए में आपको मिल जाती है। अगर वीडियो हमारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।